So hello YouTube. Today I have a interesting product for you. I purchased right now Amazon Great Indian Festival sale is going on. So I purchased this Ant Sport gaming mechanical keyboard. This is my second mechanical keyboard. I had a mechanical keyboard in past which was TVS, one of the best rugged keyboard, but it had some lag because it was a Bluetooth keyboard and a Desi company. From Desi, I understood that this is also from India, न्यू दिल्ली. सो आई विल मेक दिस वीडियो इन हिंदी. बहुत लोगों की कमेंट आती है भाई हिंदी में वीडियो बनाओ, हिंदी में वीडियो बनाओ. सो चलो आज आपके लिए हिंदी में वीडियो बनाते हैं. तो ये है, दोनों भी गेमिंग प्रोडक्ट्स है. इस बार मुझे थोड़ा शौक था कि RGB लाइटिंग वगैरह लेते हैं, थोड़ा अच्छा दिखेगा. और होता क्या है, यहाँ पर ये मेरा वर्क स्टेशन है. दिस इज़ वन ऑफ माई वर्क स्टेशन. आई हैव 3 वर्क स्टेशंस. सो यहाँ पर जब मैं बैठता हूँ तब मुझे लाइटिंग की यहाँ कमी महसूस होती है. तो ये वाला मेरे पास वायरलेस कीबोर्ड माउस था जो मैं अब तक यूज़ कर रहा हूँ. HP का है, सॉरी डेल का है. वर्क्स गुड, लेकिन इसके कीज़ है ना हार्ड हो गया, अभी स्मूथली प्रेस नहीं हो रहे. ठीक है, ये ऐसे जाम हो गए. ये मेम्ब्रेन कीबोर्ड है तो इट्स ओके. बैकअप के लिए अच्छा है, अभी भी चल रहा है नो डाउट. 3 साल हो गए मुझे लेके इसको. आप देख सकते हैं मैन्युफैक्चरिंग डेट इज़ मार्च 2020. 5 साल हो गए फिर भी चल रहा है. दिस इज़ हाउ द ब्रांडेड प्रोडक्ट्स वर्क. बस उसके माउस है ना, वो अभी ऑटो स्लिप नहीं होता, वो कंटिन्यूसली ऑन रहता है तो बैटरी जल्दी जाती है. हाँ, तो कमिंग टू दिस प्रोडक्ट्स, आई ऑर्डर्ड एंड स्पोर्ट्स मैकेनिकल कीबोर्ड विथ ब्लू मैकेनिकल कीज. ओके, बिकॉज मुझे वो आवाज़ पसंद है कट कट वाली. मुझे फीडबैक मिलता है उससे. तो MK3400 Pro V3, इसमें और एक मॉडल है जिसमें रेड स्विचेस आते हैं लेकिन इसमें ब्लू स्विचेस है. बिकॉज मुझे आवाज़ पसंद है. कीबोर्ड और माउस का मुझे कॉम्बो नहीं मिला तो मैंने माउस भी एंड स्पोर्ट का ऑर्डर किया है. तो पहले हम माउस ओपन कर देते हैं. दोनों के अंदर हमें OTG केबल मिलेगी, OTG एडाप्टर मिलेगा. दिस इज OTG एडाप्टर, जो अगर आपको टाइप सी यूज़ करना है तो टाइप सी में आप कन्वर्ट करके यूज़ कर सकते हो. ठीक है, इट्स गुड टू हैव. स्कैन टू क्लेम वारंटी. ओके, इसके साथ वारंटी भी दे रहे हैं वो लोग. नाइस. वैसे तो ये सब चाइना से ही बन के आता है, बस यहाँ पर मार्केटिंग की जाती है. ये वारंटी कार्ड है, नथिंग एल्स इनसाइड. कुछ इस टाइप का बॉक्स है. ये कुछ होल्डर है, बाकी चीज़ें मैं डाल देता हूँ अंदर जो कुछ काम की नहीं है हमारी. बॉक्स अगर आपको पढ़ना है तो मुझे खोलना पड़ेगा बॉक्स पे क्या क्या है. मैं आपको MRP वगैरह बता देता हूँ. मई 2025 में मैन्युफैक्चरिंग है. 1200 रुपये इसके MRP है. मुझे ये समथिंग अराउंड 300 रुपीज़ में मिला है ये माउस. अच्छा, ये थोड़ा बल्कि है और वाइट कलर है. ये वायर केबल भी वाइट है उसकी, तो ये बहुत जल्दी गंदा हो जाएगा. और जब वाइट गंदा होता है ना तो बहुत ही अनहाइजीनिक लगता है वो. अच्छा, लंबी केबल है अच्छी खासी, आप देख सकते हो. कुछ इस टाइप की केबल है. उसके साथ ये रेजिस्टर है और कैपेसिटर भी होगा उसके अंदर. कुछ इस टाइप का माउस है. बहुत सारे बटन्स हैं. चलो मैं इसको प्लग इन करता हूँ सो दैट आपको डेमो मिल जाए. ये स्टार्ट हो चुका है.
अभी तो मुझे बहुत ही यूज़र फ्रेंडली नहीं लग रहा, ये बहुत बल्कि लग रहा है मुझे, लेकिन कुछ दिनों के बाद यू विल गेट यूज टू इट। अच्छा है रिस्पॉन्स वैसे। लाइट्स इसके चेंज हो रहे हैं, एक ही लाइट है जो सभी जगह पे आपको दिखेगी। इट्स नॉट लाइक एवरीवेयर यू हैव डिफरेंट लाइट। मुझे रिंग लाइट ऑफ करने दो। अभी आप देखो, इन्होंने दिमाग लगाया है कि अंदर एक ही एलईडी डाल दी है आरजीबी, जो सभी जगह से दिखेगी। आपको ऐसे लगेगा कि हर जगह पर अलग अलग एलईडी है, लेकिन दैट्स नॉट द फैक्ट। यहाँ पर यूनिफॉर्मिटी नहीं है, कुछ तो आया है बीच में। आप देख सकते हो ब्लैक शैडो है, कुछ स्क्रू वगैरह आया होगा। बाकी यहाँ से ये लोगो बहुत अच्छा दिख रहा है, मैट फिनिश है और यहाँ पर ग्लॉसी है ब्लैक वाला। मैट है तो और भी ज़्यादा गंदा होगा ये। सो दिस वॉज अबाउट द माउस। बहुत सारे कीज़ है इसको। ये DPI स्विच है, ये मुझे लगता है लाइट की सेटिंग नहीं, ये बैक शफल करने के लिए है ये। अच्छा, आप देख सकते हो स्क्रीन पे, अगर आपको स्क्रीन दिख रही है, देखिए शफल हो रहा है। पता नहीं, अभी तो कुछ भी नहीं हो रहा। ये प्रीवियस और नेक्स्ट के लिए है। अच्छा, लेकिन ये कॉन्फ़िगरेबल नहीं होगा, क्योंकि कॉन्फ़िगर करने के लिए आपको सॉफ्टवेयर की ज़रूरत है। अभी हम अनबॉक्स करते हैं हमारा कीबोर्ड, जिसके लिए बहुत लोग वेट कर रहे होंगे, क्योंकि ये अभी सेल में आपको बस 1000 रुपीज़ में मिल रहा है। दिस इज़ द चीपेस्ट रियल मैकेनिकल कीबोर्ड यू कैन बाय। ये मेम्ब्रेन वाला कीबोर्ड नहीं है, रियल इसमें स्विचेस है, और मैंने बस इसको ट्राई करने के लिए लिया है। मुझे वैसे ज़रूरत नहीं थी, लेकिन प्राइस बहुत अच्छी है, इसीलिए चलो मैंने बोला ट्राई करते। कुछ इस टाइप की पैकेजिंग है। $50 million क्लिक्स, नाइस। पता नहीं यार ये इतना चलेगा या नहीं चलेगा। वेट तो अच्छा खासा है इसका। 4000 रुपीज़ MRP है भाई, मस्त। इन्होंने इंपोर्टर का नाम डाला है, लेकिन मैन्युफैक्चरर का नाम नहीं डाला इस पर। वही मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा था। क्योंकि ये सब आता वैसे तो चाइना से ही है। मुझे लगता नहीं कि ये लोग डिज़ाइन भी इसको करते होंगे इन इंडिया, ये बस ट्रेडिंग करते हैं। लेकिन मैंने पहले भी वीडियोस में बताया कि चाइना के प्रोडक्ट मुझे बिल्कुल भी हेटरेट नहीं है। उनका मतलब मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस हम मैच नहीं कर सकते। इनफैक्ट मैं बोलूँगा इंडियन प्रोडक्ट से भी अच्छे चाइनीज़ प्रोडक्ट ही होते, क्योंकि उनको पता है चीज़ कैसे बनाते हैं। वो जुगाड़ नहीं करते ज़्यादा, इंडिया में जुगाड़ चलता है। हैवी है कीबोर्ड, अंदर बस वारंटी कार्ड है, बाकी कुछ नहीं। कुछ इस टाइप की पैकेजिंग मिलेगी आपको। केबल ब्रेडेड नहीं है इसकी, नॉर्मल केबल है। ओ नाइस, कीज़ आर नाइसली लेड आउट। ऊपर आते हैं ना कीज़, तो बहुत ही मस्त लगता है कीबोर्ड। हेवी है, हाँ हाँ। अनफॉर्चुनेटली नॉट मेटल, ऑल प्लास्टिक। पीछे आपको
हाइट बढ़ाने के लिए रेजर मिलेगा। ये देखिए, छोटा है वैसे कीबोर्ड। मल्टीमीडिया कीज़ इन्होंने इनबिल्ड कर दिए, फंक्शन की प्रेस करके आप यूज़ करोगे। डेडिकेटेड मल्टीमीडिया कीज़ तो नहीं दिख रही मुझे कोई। अभी के लिए तो बहुत स्मूथ और मस्त आवाज़ आ रहा है। चलिए अब इसको भी कनेक्ट कर देते हैं। अभी हुआ क्या पता है, कॉम्बिनेशन गलत हो गया, क्योंकि ये वाइट है और ये ब्लैक, ये ऑड दिख रहा है। माउस में ब्लैक अवेलेबल नहीं था, नहीं तो मैं ब्लैक ही ऑर्डर कर देता। वाइट अभी के लिए तो अच्छा दिख रहा है माउस, लेकिन कुछ दिनों बाद मैंने जैसे पहले बोला कि अच्छा नहीं दिखेगा। इसकी भी केबल अच्छी खासी लंबी है, सेम माउस की तरह लेंथ है, लेकिन इसमें मुझे की पुलर नहीं दिखा। यहाँ पर भी नहीं है की पुलर। जनरली सारे मैकेनिकल कीबोर्ड्स में की पुलर देते हैं। और एक चीज़ नहीं मिली मुझे, OTG, मुझे वो ढूंढने दो, OTG एडाप्टर इसमें है क्या। ठीक है, कीबोर्ड में OTG एडाप्टर इज मिसिंग। यहाँ पर क्या लिखा है, USB to Type-C एडाप्टर इंक्लूडेड, जो कि नहीं है इसके अंदर, कहीं पर भी नहीं है। इसके अंदर भी नहीं है। और ये कमेंट मैंने पढ़ी थी, बहुत लोगों के साथ ये हुआ है, एडाप्टर नहीं मिला है उनको। और की पुलर तो देना चाहिए। इस पे लिखा है स्विचेबल स्वैपेबल कीज है क्या, डबल इंजेक्शन की कैप। ये स्वैपेबल नहीं होगी तो ठीक है, लेकिन यहाँ पर वैसा लिखा तो नहीं है। जनरली मैकेनिकल कीज आर स्वैपेबल। ठीक है चलो, 1000 रुपीज़ इज फाइन, नो स्कोप ऑफ कंप्लेंट। लेकिन जो लिखते हो वो तो देना चाहिए। मस्त लाइटिंग से मैं खुश हो गया भाई। इसकी लाइट बहुत ब्राइट है और दिख भी अच्छी रही है। मैं लाइट बंद करके आपको दिखा देता हूँ। Now you have clear view. कुछ इस टाइप का व्यू है, मस्त व्यू है यार। अच्छा दिख रहा है ना सेटअप। अभी पर्पसफुली मैंने लाइट्स ऑफ कर दी सो दैट आपको क्लियर आइडिया आ जाए। चलो, कीबोर्ड टेस्टर है, कुछ कीज टेस्ट करते हैं। आपको मैं साउंड की आइडिया दे देता हूँ।
ऑफिस में नहीं ले जा सकते आप इसको, ऑफिस में थोड़ा ऑकवर्ड सिचुएशन क्रिएट करेगा ये। ओह, इन्होंने डेडिकेटेड की दी है लाइट के लिए, नाइस। तो ये पैटर्न्स है लाइट के। अच्छा, ये भी अच्छा है, जहाँ पर आप प्रेस करोगे वहाँ की लाइट जलेगी। पूरी पूरी रो की लाइट लग रही है अभी। मुझे पता नहीं वो फीचर है कि नहीं इसमें, इंडिविजुअल लाइट। ये बहुत डिस्टर्बिंग है। हाँ, तो इतने सारे पैटर्न्स है इसमें। RGB नहीं है, ओके। दिस विल बी वाई, दिस विल बी ऑरेंज, मतलब वाई फॉर येलो, दिस विल बी ऑरेंज, दिस विल बी पर्पल, दिस विल बी ब्लू, दिस विल बी पिंक, ओके। लाइट वही रहेगी, इस पैटर्न चेंज होगा। होता क्या है पता है, जब RGB होगा ना तो उस लाइट की इंटेंसिटी कम रहती है, बिकॉज उसी क्रॉस सेक्शन एरिया में आपको 3 डिफरेंट कलर्स ऑफ लाइट्स इंस्टॉल करने। यहाँ पर क्या हुआ, एक ही क्रॉस सेक्शन एरिया में एक ही ब्राइट एलईडी, मतलब बड़ी साइज़ की एलईडी उन्होंने इंस्टॉल की है। ये फंडामेंटल प्रिंसिपल है हर एलईडी इंडस्ट्री का, ठीक है। आप जब भी RGB लाइटिंग लोगे ना, लेट इट बी फॉर कार और एनीथिंग, तो उसकी इंटेंसिटी कम ही मिलेगी आपको। लेकिन आप एक ही कलर की लाइट लोगे एलईडी, तो उसकी इंटेंसिटी हमेशा आपको ज़्यादा मिलेगी। ठीक है, तो ऑलमोस्ट ऑल कीज आर टेस्टेड। अभी मैंने माइक्रोफोन निकाल के रखा था, मुझे पता नहीं अभी प्रीवियस सेंटेंस आपको सही से सुनाई दिया कि नहीं। All keys are working fine. I'm not able to find the key for this. Okay. बाकी मल्टीमीडिया कीज तो नहीं है हमारे पास। एस्केप क्यों नहीं इसके, हाँ एस्केप भी हो गया। फंक्शन की तो है हमारे पास, फंक्शन प्लस, ओके। और भी यहाँ पर ब्राइटनेस इंटेंसिटी बढ़ाने के लिए, कम करने के लिए उन्होंने दिया है। राइट नाउ आई एम न्यू टू दिस, सो कुछ टाइम लगेगा सीखने के लिए, लेकिन कुछ इस टाइप का सेटअप दिख रहा है। सेटअप तो बहुत सेक्सी लग रहा है भाई। So that was all regarding unboxing of my mechanical keyboard and gaming mouse by Ant Sports. आपके कुछ भी क्वेश्चंस हो गए तो प्लीज़ feel free to comment. I tried to give you the best demo. This is raw, pure, honest video, not like other YouTubers. जो भी है मैं खुद खरीद के आपको रिव्यू देता हूँ। Thanks for watching. Stay tuned, read out.